अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। आज हम लोग आए हैं बर्ड शॉप पे। एक्चुअल में ना मेरे भांजे हसीब ने कुछ बर्ड्स लेने हैं, तो आज हम लोग फिर इसको यहाँ लेकर आए हैं। यहाँ पर इन्होंने दुनिया भर से बर्ड्स की बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन की हुई है। काइंडली आप लोग वीडियो पूरी देखिएगा और अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दें। यहाँ पर बहुत सारे पैरट्स हैं, पर टॉकिंग पैरट जो है ये सबसे इंटरेस्टिंग लग रहा है, तो हम लोगों ने इससे बातें करने की कोशिश की है, पर अभी तो ये सिर्फ मिट्ठू बोल रहा है, लेकिन बहुत क्यूट लग रहा है बोलते हुए और क्लियर सुनाई दे रहा है कि मिट्ठू बोल रहा है। आप लोग भी सुन सकते हैं। मिट्ठू, माशाल्लाह बहुत से न्यू सब्सक्राइबर्स भी आए हैं मेरे चैनल पे, तो मैं उन सबको भी वेलकम करती हूँ। और जो लोग आप में से पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो काइंडली आप सब लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा, ताकि आने वाले कोई भी व्लॉग्स आपसे मिस ना हो। मुर्गी मैक्सिमम घरों में पेट्स वगैरह तो रखे ही जाते हैं, चाहे वो बर्ड हो या एनिमल, तो काफ़ी लोग पेट्स रखना पसंद करते हैं। हाँ, पर ये बात है कि फिर आपको उनके खाने पीने का और क्लीनिंग का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो आप लोग भी मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आप लोगों में से किस किस ने पेट रखा हुआ है, और ये भी बताइएगा कि कौन सा पेट रखा हुआ है। हसीब ने फिर यहाँ से असील मुर्ग लिया है और साथ में इसने लिए हैं बेबी चिक्स, तो आप लोगों ने मेरी शॉर्ट्स में भी देख लिए होंगे। यहाँ पर ये शॉप वाले अंकल ने हमें अनबॉक्सिंग करके दिखाया है और इनके पास यहाँ बहुत सारे बेबी पैरट्स हैं। आप देख सकते हैं कितने क्यूट हैं और ये भी चंद दिनों के हैं। तो कैसा लगा है आज का व्लॉग आप लोगों को, मुझे कमेंट्स में आकर बताइएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बातें करने वाले नहीं बच्चे, कल था एक बेटी है।